Don't claim. Don't claim you are a sincere. Just be it. दावा मत करें कि आप नेक नियत वाले हैं, बस ऐसा बने। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भोला प्रसाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल भोला फिटनेस। आज का जो वीडियो है वो खांसी के बारे में है। खांसी एक गंभीर बीमारी बन सकती है अगर आप इसका ध्यान नहीं देंगे तो। इस बारे में मैं इस वीडियो में चर्चा करूंगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आप लाइक कीजिए। कुछ पूछना हो, बताना तो आप मुझे नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। गले में, फेफड़े में और श्वास की नली में किसी भी तरह की परेशानी होने पर खांसी तुरंत आती है। और अगर ये सामान्य या फिर गंभीर लक्षण है और ये खांसी आपको ज़्यादा समय तक रहती है तो आपको डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि ये आगे जाकर गंभीर बीमारी का रूप ले सकती है। जानते हैं ऐसे और क्या क्या बातें हैं जो हमारे खांसी से रिलेटेड हैं। खांसी एक गले को साफ करने का मैकेनिज्म है, लेकिन लंबे समय तक चले तो ये गंभीर समस्या ले सकती है। सर्दी, बुखार, जुकाम में खांसी होना आम बात है और ये जल्दी ठीक भी हो जाती है। लेकिन अगर खांसी लंबे समय तक चले, जैसे बच्चों में 4 सप्ताह से ज़्यादा और वयस्कों यानी कि बड़े में 8 सप्ताह से ज़्यादा खांसी होना गंभीर समस्या का कारण हो सकता है। एक्यूट कफ और क्रोनिक कफ। एक्यूट कफ 3 सप्ताह के अंदर जो भी खांसी होती है उसमें एक्यूट कफ होते हैं, और क्रोनिक कफ ये 3 सप्ताह से 8 सप्ताह के अंदर होते हैं तो ये क्रोनिक कफ बन जाते हैं। लेकिन हल्की फुल्की खराश होना, गले में धुएं या धूल से जमा गंदगी से अगर खराश आती है, खांसी होती है तो ये होना चाहिए, इससे गला साफ हो जाता है। लेकिन अगर कंटिन्यूटी खांसी आती है, 3 सप्ताह 8 सप्ताह ज़्यादा होता है तो ये गंभीर बीमारी है। इसे लेकर आपको सतर्क हो जाना चाहिए और इसे ध्यान रखना चाहिए और डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। खांसी 2 तरह की होती है, गीली और सूखी। गीली खांसी में बलगम आता है। जब आपको नॉर्मल फ्लू होता है, सर्दी, खांसी, जुकाम होता है तो इसमें आपका नाक, गला, छाती यानी फेफड़ा और श्वास की नली में कफ जम जाता है। अगर कफ नीला होने लगे और साथ में खून आने लगे तो ये गंभीर समस्या का संकेत है। आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए और इलाज कराना चाहिए। और सूखी खांसी में गले में सूजन और जलन होती है, ये सूखी खांसी। खांसी होने के बहुत सारी वजह हो सकती है, जैसे कि धूम्रपान करना, फेफड़ों में संक्रमण हो जाना, धूल और धुएं के कण गले में आ जाना, वोकल कॉर्ड का डैमेज हो जाना, श्वसन नली में संक्रमण हो जाना। ये सारी बहुत सारी वजह खांसी का कारण हो सकती है। खांसी से बचने के उपाय ये हैं। शहद और अदरक का सेवन करें, इससे श्वास की नली साफ हो जाएगी और खांसी में आराम मिलेगा। नमक और गुनगुने पानी का गरारा करें और धूल और मिट्टी से बचें। साथ ही साथ ढेर सारा पानी आप पिएं। रात को सोते समय अपने सर पर तकिया थोड़ा ऊंचा रखें। हल्की फुल्की खांसी तो घरेलू इलाज और उसके नुस्खे से ठीक हो जाती है, लेकिन अगर खांसी ठीक न हो, कुछ गंभीर समस्या हो तो आप डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। जैसे कि 4 सप्ताह से ज़्यादा खांसी, खांसी के साथ तेज बुखार आना, श्वास की समस्या में दिक्कत होना, सांस लेते समय परेशानी होना, श्वास लेते समय घर घर की आवाज़ आना, बलगम का नीला या पीला होना या फिर बलगम से खून आना। अगर ऐसी समस्या है तो आप डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। तो ये था खांसी के बारे में कुछ जानकारी। अगर खांसी है ऐसी आपको ज़्यादा तो सतर्क हो जाएं और डॉक्टर से जरूर मिलें, या फिर घरेलू नुस्खे करके हल्की फुल्की खांसी आप घर पर ही ठीक कर सकते हैं। मेरे इस वीडियो को देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।